भणजा अणा कहबो अब कन एटा रेटा ही रेकॉर्ड कर दले भणजा अणा हां रील्स बनाउ जी तो कैमरा काम करले तो रील्स बना और नाही रील्स पानी बोतल देलु आठी आइट केंद आज वीडियो साइलेंट किस कहयो ले कोने तो ऊपर फोकस रहा देख का कहया पे कहली आई एम स्पीचलेस नाउ जल्दी करे दादा रोहित वापस आई ठीक है जी मामू दादा की हाय आता